पड़ गया रे। ये देखिए इसने गेट तोड़ दिया। मिला क्या? चल चल निकलते हैं। हाँ चल मिल गया। क्या चोरी कर रहा था? अरे कुछ नहीं, सिर दर्द का दवा लेने आया था। लेकिन वो तो कुछ और दवा है। जब पता है तो क्यों पूछ रहा है? तू भी तो इसी दवा पर जिंदा है। जब भी थोड़ा सुकून से बैठूंगा तभी पोछा लेके आ जाएगा। घंटा नहीं हिलने वाला यहाँ से। ऐसे ही मारना है तो मार, नहीं तो बाहर में जा। अबे फिर से खुले में हगने के लिए आ गया। मना किया था ना तेरे को। अबे साले मैंने हगना बंद कर दिया ना तो तेरा यह जमीन बंजर हो जाएगा। यहाँ का एक एक पेड़ मेरे टट्टी से उगा है। आज किस्म से एप्पल का पेड़ उगेगा जिसमें तेरा ही फायदा है।